भारी बारिश के कारण चंद्रपुर अहेरी मार्ग का पुल बह गया। इसी राष्ट्रीय महामार्ग पर नए पुल का निर्माण कार्य शुरू होने के कारण वहां एक टेम्पररी पुल बनाया गया था। वहीं पुल बहने के कारण राष्ट्रीय महामार्ग की यात्रा पूरी तरह बंद हो गई। HMTV लाइव के लिए धनंजय साखरकर की रिपोर्ट।